प्लास्टिक सर्जरी जीरो टू हीरो। पप्पू कहकर एक बड़ा सुपरस्टार रहता था। उसका फिल्म रिलीज होने का दिन उनका फैंस थिएटर के सामने उसका बड़ा कटआउट को दूध से अभिषेक करते थे। टिकट काउंटर ओपन करते ही कुछ ही मिनटों में हाउसफुल का बोर्ड भी लगाते थे। थिएटर में तो कागज के टुकड़े उड़ाते हुए, विजिल्स मारते हुए, नाचते हुए फैंस बहुत एंजॉय करते थे। पप्पू फिल्म के शूटिंग्स में डायलॉग्स कहते हुए, डांस करते हुए और फाइटिंग्स करते हुए बहुत व्यस्त रहता था। और हर साल उसका खुद का बैनर पर वही हीरो बनकर फिल्म्स भी प्रोड्यूस करता था। फिल्म में सब काम करने वालों को वो खुद ही पैसे बांटता था। एक गांव में चिक्का कहकर एक नौजवान रहता था। वो पप्पू का बहुत बड़ा फैन था। उसका बदन पर पप्पू का टैटू भी लगवाया था। पप्पू का पिक्चर रिलीज हुआ तो वो त्योहार मनाता था। स्क्रीन के आगे उसका शर्ट निकालकर नाचते हुए बहुत हल्ला मचाता था। पप्पू के जन्मदिन पर गरीबों को अन्नदान भी करता था। एक दिन पप्पू नहीं दिखाई दे रहा है कहकर अखबार में न्यूज देखकर चिक्का बहुत घबरा गया था। उस दुखी में जाकर पिक्चर देख रहा था। तब बगल वाले सीट वाला उससे, हेलो ब्रदर, तुम पप्पू का बड़ा अभिमानी हो ना, कहा। तब चिक्का, हाँ सर, वो तो दिखाई नहीं दे रहा है, उनके लिए मेरा जान भी दे सकता हूँ सर, इतना अभिमानी हूँ उसका, कहा। तब वो आदमी, जान देने की जरूरी नहीं है, लेकिन तुम्हारा चेहरा दिया तो बस है, कहा। तब चिक्का, चेहरा देना है, ये आप क्या कह रहे हो सर, आप कौन हो, पूछा। तब वो आदमी, मेरा नाम टिन्नू है, मैं एक वैज्ञानिक हूँ, अगर तुम आकर मुझसे मिलोगे तो मैं पूरा बात बताऊंगा, ये लो, ये मेरा एड्रेस है, कहकर एक कार्ड देकर उधर से उठकर चला गया। अगले दिन चिक्का उस एड्रेस को ढूंढते हुए टिन्नू के घर आया। तब टिन्नू, देखो मिस्टर चिक्का, मैं एक आदमी को और एक आदमी जैसा बदल सकता हूँ, लेकिन ऐसा करना है तो सरकार से बहुत सारे परमिशंस चाहिए और वो एक बड़ा झंझट है। उस प्रयोग मैं आज तक किसी के ऊपर तो नहीं किया, इसलिए तुम्हारे ऊपर करने के लिए सोच रहा हूँ, कहा। तब चिक्का, मेरे ऊपर, वो कैसे सर, पूछा। तब टिन्नू, वो तो सिंपल है, पप्पू के लिए तुम्हारा जान तक देने के लिए तैयार हो गए हो ना, तुम्हारा जान तो नहीं चाहिए, लेकिन तुम्हारा चेहरा चाहिए बस। मैं तुम्हारा चेहरा को पप्पू के चेहरे जैसे बदल देता हूँ, तब तुम भी हीरो बन सकते हो। एक बार हीरो बन गया तो पूरा राजा की जिंदगी होगी तुम्हारी, शराब, खाना, लड़कियां, ओहो, एकदम बढ़िया हो जाएगा तुम्हारी जिंदगी। कितने दिन ऐसे उसका अभिमानी बनकर रहोगे बताओ। अभिमानी कहे तो कुछ काम के लिए नहीं आकर बेकार वाले कहकर सब लोग सोचते हैं, ये बात तो तुम भी जानते हो ना, इसलिए तुम ही पप्पू की तरह बदल जाओ। ऊपर से वो तो दिखाई तो नहीं दे रहा है ना, यही सही समय है, उसका जैसा बदल कर उसका जगह तुम ले लो और सुपरस्टार की जिंदगी जियो, क्या कहते हो, कहा। तब चिक्का उनका बात सुनकर चौंक गया, तुरंत ही उसके लिए मान लिया। ऐसे टिन्नू चिक्का को पप्पू जैसे बदल दिया। घर वापस आया पप्पू के रूप में चिक्का को देखकर उनका स्टाफ वाले बहुत खुश हुए। ऐसे चिक्का शूटिंग में शामिल होकर डायलॉग्स कहते हुए, डांस करते हुए, फाइट्स करते हुए बहुत मजा लेने लगा और बहुत व्यस्त बन गया। शराब पार्टीज तो बहुत ज्यादा ही करने लगा। एक दिन कुछ लोग चिक्का के पास आए। उनमें से एक, क्यों भाई हीरो जी, तुम्हें थोड़ा सा भी अकल नहीं है? नहीं नहीं कहने से भी हमारे पास पैसे उधार लेकर बकवास बकवास फिल्में निकालकर 100 करोड़ का नुकसान कर दिया है तुमने। अब हम नहीं रुकेंगे, मर्यादा से पैसे वापस करो, नहीं तो तुम्हारा मैटर माफिया डॉन तक लेके जाते हैं, ध्यान से रहना, कहकर धमकी देकर चला गया। चिक्का उनके बातें सुनकर हैरान हो गया। तब चिक्का मैनेजर से, क्या मैनेजर, 100 करोड़ का उधार है, मेरा सारा संपत्ति बेचकर वो पैसे भर देते हैं, कहा। तब मैनेजर, और कहाँ का संपत्ति बच गया है रे चिक्का, वो सब गिरवी में रखकर ही ये घटिया पिक्चर्स तो निकाला है ना, कहा। चिक्का हैरान होकर, मैं चिक्का हूँ कहकर तुमको कैसे पता चल गया है, असल में इधर क्या चल रहा है, पूछ रहा था। तभी उधर टिन्नू और चिक्का के रूप में रहने वाला पप्पू उधर आए। टिन्नू, सॉरी चिक्का, पप्पू जी ने उधार वालों से उनको बचाने के लिए पूछे थे, तो मैंने ही ये प्लान बनाया। एक ही झटके में दो दो चिड़िया गिरना है तो इसको ही कहते हैं। मेरा प्रयोग तो सक्सेस हुआ और पप्पू जी का समस्या पूरा कर दिया, कहा। तब पप्पू, हेलो पप्पू सर, मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ सर, क्या मैं आपके साथ सेल्फी ले सकता हूँ, पूछा। ये सुनकर चिक्का घस खाकर नीचे गिर गया।